तभी यह लड़की इस दुकानदार को प्राइस लिस्ट चेंज करते हुए देख लेती है और इस दुकानदार से आकर कहती है, अरे भैया, आप ग्राहकों के साथ भेदभाव क्यों करते हैं? हम लोगों को इतना महंगा सामान दे रहे हैं और उस लड़की को इतना सस्ता सामान क्यों दी? और दोस्तों, यह दुकानदार उस लड़की के बारे में कुछ ऐसा बताता है जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे, लेकिन उसे सुनने से पहले माँ लक्ष्मी के नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर देना, जिससे तुम्हारी माँ लक्ष्मी हर मनोकामना को पूरी करे। दरअसल यह लड़की बहुत गरीब थी और इसके पापा के सिवा इसका कोई नहीं था और इसका पापा का हमेशा तबीयत खराब रहता है, इसलिए दुकानदार इन लोगों का मदद करता है।